और भाई सुना है मैथ्स तेरा बहुत अच्छा हो चुका है, मैथ्स में तू बहुत ज्यादा फास्ट हो गया है। हाँ तूने सही सुना है। तो क्यों ना एक टेस्ट ले लिया जाए। हाँ हाँ ले ले ले। पता कि 2+2 कितना होता है? 16। ये तो भाई आसपास भी नहीं है। 2+2 16 कैसे होता है? ये तो बहुत ज्यादा हो गया। अच्छा ठीक है, 2+2 3 होता है। 2+2 3 ये तो कम हो गया भाई। 2+2 3 कैसे होता है? एने होला कि ये फास्ट हो गया, मुझे ये चाहता है, ये तो नहीं होला ना।